हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं डॉक्टर कुमार एजुकेशन। हमने एक लास्ट वीडियो शूट किया था पॉल्यूशन के बारे में। दिल्ली के अंदर जो एयर पॉल्यूशन है वो बहुत ज़्यादा है और हमारी जो टॉलरेंस लिमिट है उससे 10 टाइम्स मोर एयर पॉल्यूशन है। और अभी नाउ-ए-डेज़ आई एम डे टू डे मैं अपनी प्रैक्टिस में देखता हूँ कि हर तीसरा या चौथा पेशेंट कफिंग के साथ है, रेनाइटिस के साथ है, जुकाम के साथ है, मतलब कुछ ना कुछ एलर्जिक इशू के साथ है। तो टुडे वी आर टॉकिंग अबाउट द एलर्जिक कफ। हम एलर्जिक कफ के बारे में बात करते हैं कि एलर्जिक कफ क्या है, वो क्यों होता है। कोई भी इंसान एक नॉर्मल वे में कफिंग करता है, ये हमारा एक बेसिक रिफ्लेक्स एक्शन है। सबको एक दो बार खांसी आती है और उसके पीछे रीज़न ये है कि जो कॉन्टामिनेटेड म्यूकस है या कोई गंदगी है हमारी ओरल कैविटी में या नेजल कैविटी में, सो वो कफिंग के थ्रू क्लीन हो जाती है। उसके पीछे कोई बहुत नेगेटिव रीज़न नहीं होता है। एक नॉर्मल कफिंग है, 2-4 बार यदि हम कफिंग करते हैं इन 24 आवर्स, दैट इज़ वेरी मच नॉर्मल। बट आजकल देखा जा रहा है कि लोगों को बहुत ज़्यादा सीजनल एलर्जी हो रही है, एलर्जिक रेनाइटिस मतलब जिसे हम जुकाम कहते हैं वो हो रहा है और सुबह शाम लोगों को बड़ा प्रॉब्लम हो रही है, खांसी बढ़ जाती है। मतलब एक कंटिन्यूसली कफिंग रहता है और कफिंग कई बार इतना ज़्यादा होता है कि हम बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम महसूस करते हैं और कंजेशन फील करते हैं। तो एलर्जिक कफ के कुछ बेसिक सिम्टम्स हैं। आपको स्नीजिंग हो सकता है, आपको इचिंग होगी आइज में, आपको नेजल कंजेशन हो सकता है, आपका वन साइड नोज आपका ब्लॉक हो जाएगा, कफिंग रहेगा, मॉर्निंग इवनिंग ज़्यादा कफ होता है। नेजल कंजेशन के साथ साथ कई बार देखा जाता है कि आपको हेडेक भी होता है, सर दर्द भी होता है और एक इरिटेटिंग फीलिंग होती है, आप अच्छा फील नहीं करते और फीवर भी कई बार देखा जाता है। फीवर के साथ आपको हेडेक, पेन, ड्राउजीनेस, इन सारी फीलिंग्स के साथ हम रहते हैं और कफिंग कंटिन्यूस एलर्जिक कफ हम करते रहते हैं और हम ट्रीटमेंट भी लेते हैं लेकिन कोई फ़ायदा ऐसा होता नहीं है। अब ये समझना बहुत ज़रूरी है कि उसके कॉजेज़ क्या होते हैं, क्योंकि जब तक हम उसके बेसिक कॉज को नहीं समझेंगे आपको बहुत बड़े फ़ायदे होंगे नहीं एलर्जिक कफ में और आपकी खांसी बनी रहेगी। आप फिर इधर-उधर दवाइयाँ ट्राई करते हैं लेकिन कोई फ़ायदा नहीं होता। आपकी जो एलर्जिक कफ है वो आपका रेनाइटिस के कारण हो सकता है। मतलब लोगों को कई बार देखा जाता है कि जुकाम होता है, बहुत नॉर्मल जुकाम से शुरू होता है लेकिन वो कफिंग में कन्वर्ट हो जाता है। दो तरह से आपको रेनाइटिस होता है, जुकाम होता है, एक नेजल कंजेशन के साथ, एक रनिंग नोज के साथ। रनिंग नोज के साथ जो आपको रेनाइटिस होता है उससे बहुत ज़्यादा खांसी नहीं होती है, लेकिन जो आपको नेजल कंजेशन के साथ यानी नाक बंद होती है जिसमें, उसमें कई बारी खांसी हो जाती है। बाद में आपको थ्रोट इन्फेक्शन हो जाता है या सॉर थ्रोट हो जाता है और वो कफिंग का रूप ले लेता है, तो इसको हम एलर्जिक कफ कहते हैं। एलर्जिक कफ के पीछे एक आपका रेनाइटिस एक रीज़न है और उसमें कई बारी हमें देखा जाता है कि पॉल्यूशन का बहुत ज़्यादा एक्सपोजर हो, मतलब बहुत ज़्यादा डस्ट है, बहुत ज़्यादा फंगस है और एयर का जो क्वालिटीज़ है वो बहुत बेटर नहीं है, कंजेशन वाला एनवायरनमेंट होता है, फॉग होता है, ये सब एक रीज़न है। उसके साथ-साथ ये देखा जाता है कि कुछ लोगों को फूड एलर्जी भी होती है। फूड एलर्जी से मेरा सीधा-सा मतलब ये है कि कुछ फूड ऐसे होते हैं कि जो आपके पेट को सेंसिटाइज़ करते हैं, बहुत ज़्यादा एसिडिटी प्रोड्यूस करते हैं, जब बहुत ज़्यादा एसिड बनाते हैं, गर्ड एंड रिफ्लक्स आप फेस करते हैं, तो उससे भी कई बारी आपको एलर्जिक कफ हो सकता है, खाँसी हो सकती है। फूड में कुछ कॉमन फूड हैं, कुछ लोगों को मिल्क से प्रॉब्लम होती है, कुछ लोगों को व्हीट से, कुछ लोगों को एग से प्रॉब्लम होती है, कुछ लोगों को अचार से प्रॉब्लम होती है। तो ये कुछ बेसिक ऐसे फूड हैं, इनको अवॉइड करें, डिब्बाबंद फूड अवॉइड करें और कोई भी प्रिजर्वेटिव वाला फूड ना लें।
और स्मोक यदि आप करते हैं तो इमीडिएटली आप स्मोकिंग बंद कर दीजिए, क्योंकि स्मोक इज़ डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल फॉर द एलर्जिक कफ। एलर्जिक कफ में उसका डायरेक्टली प्रभाव पड़ता है और उससे आपको ट्यूबरक्लोसिस भी हो सकता है, लंग्स का कोई और प्रॉब्लम्स हो सकता है और आपका कफ लंबे समय तक बना रह सकता है। एनवायरमेंटल फैक्टर हैं जो मैंने पहले बताया, फूड एक रीज़न है, और आपका चेस्ट में कंजेशन, कोई लंग्स में आपका कोई इन्फेक्शन है, लाइक ब्रोंकाइटिस है, लाइक नमोनिया है, लाइक ट्यूबरक्लोसिस है, या कोई और इन्फेक्शंस है, तो वो भी आपकी खांसी का कारण हो सकता है। 2 वीक्स से ज़्यादा यदि आपको खांसी है, एलर्जिक कफ है, कफिंग मॉर्निंग इवनिंग में बहुत ज़्यादा होता है, फीवर के साथ है, हेडेक के साथ है, तो आप इसको अवॉइड ना करें, कंसल्ट विद अ फिजिशियन इमीडिएटली। मैनेजमेंट में जो आपके लेवल पे जो एक पर्सनल मैनेजमेंट है, इमीडिएटली आप डस्टी इन्वायरमेंट्स से बचें, गर्म पानी पिएं, सूप पिएं आप, प्लस जो फॉग वाला इन्वायरमेंट है, सुबह मॉर्निंग में यदि आप आउटडोर एक्सरसाइज करते हैं तो वो ना करें, घर में आप एक्सरसाइज कर सकते हैं, ब्रीथिंग एक्सरसाइज कर सकते हैं, और नेजल ब्रीदिंग आप कर सकते हैं, मतलब नेस्टल ब्रीदिंग, और प्रॉपर क्लीनिंग रखें। और यदि आपको नेजल कंजेशन होता है तो आप ऑट्रिबिन लाइक कोई नेजल ड्रॉप डाल सकते हैं और स्टीम इनहेलेशन कर सकते हैं, स्टीम इनहेल करें सुबह शाम मॉर्निंग में, जिससे ये आपका पूरा कैविटी का जो कंजेशन है, जो नेजल एरिया का कंजेशन है, वो पूरा खुल जाएगा और नेचुरली आप ठीक हो जाओगे। अब इसमें एक मेडिसिन वाला पार्ट भी है। कोई एंटीबायोटिक या कोई स्टीरॉइड या किसी और दवाई से कोई एलर्जी कफ में बहुत बड़े फायदे नहीं होते हैं, लेकिन देखा ये गया है कि हम बहुत सारे कफ सिरप पी चुके होते हैं, बहुत सारी एंटी एलर्जिक दवाई खा चुके होते हैं, इवन कुछ लोग स्टीरॉइड भी खुद ही लेके खा लेते हैं, तो इससे बचें आप। सेफ एंटी एलर्जिक कोई प्लेन सिट्राजिन या लेवोसिट्राजिन आप ले सकते हैं, एक एंटी हिस्टामिन कोई भी जो मतलब प्रॉपर वे में आपको एंटी एलर्जिक का काम करेगा, बट स्टीम रिलेशन से बहुत फायदा होगा। आप नेजल ड्रॉप डालें, और उसके बावजूद भी यदि 2 वीक्स हो गए आपको और इन सबसे भी आपकी खांसी ठीक नहीं होती है, तो आपको प्रॉपर कंसल्टेशन की आवश्यकता है, प्रॉपर डायग्नोसिस की आवश्यकता है, उसके पीछे जो अंडरलाइन कॉज है वो हमें देखना होगा, और उसके बाद एक प्रॉपर ट्रीटमेंट आपको ऑफर किया जाएगा। प्रिवेंशन में यही है, आप अच्छे से पानी पिएं, गर्म पानी पिएं, सूप पिएं, डस्टी इन्वायरमेंट से बचें, ऑयली स्पाइसी फूड से बचें, जंक फूड से बचें, और एरिएशन रखें। थैंक यू वेरी मच।